साथियों, यदि आप आयुर्वेद में रुचि रखते हैं, अंग्रेजी दवाओं से बचना चाहते हैं, तो मैं एक बार फिर कहूँगा मेरे साथ जुड़ें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं एस आयुर्वेद चैनल पर जितनी भी आयुर्वेदिक पेटेंट औषधियाँ हैं, सबकी जानकारी आपके लिए लेकर आता रहूँगा। किस दवा को किस तरीके से प्रयोग करना है, कब प्रयोग करना है और क्यों प्रयोग करना है, ये पूरी जानकारी विस्तार से मैं आपको इस चैनल पर देता रहूँगा। आज का विषय है व्यावसाद बटी। व्यावसाद बटी के बारे में आज जानकारी मैं लेकर आया हूँ। व्यावसाद बटी सर्दी, जुकाम, खांसी इन रोगों में प्रयुक्त की जाती है। इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं, इनकी आपको क्या आवश्यकता है, केवल ये बताया जाएगा कितनी मात्रा लेनी है, कैसे प्रयोग करना है और किन किन तकलीफ़ों में ये फ़ायदा करती है। तो दोस्तों, आजकल की दौड़ धूप की ज़िंदगी, प्रदूषण, ये हमारे स्वास्थ्य को लगातार खराब कर रहा है। यदि हमें सर्दी हो जाती है, व्यावसाद बटी का प्रयोग कर सकते हैं। यदि हमें जुकाम हो जाता है, व्यावसाद बटी का प्रयोग कर सकते हैं। अगर हमें कफ है, खांसी, बलगम, नया कफ बन रहा है, व्यावसाद बटी का प्रयोग कीजिए। अगर हमें एलर्जी हो गई है, छींकें आ रही हैं, बार बार छींकें आ रही हैं, सर्दी लगने की वजह से छींकें आती हैं, व्यावसाद बटी का प्रयोग कर सकते हैं। व्यावसाद बटी रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी भी प्रकार की व्याधि है तो हम व्यावसाद बटी का प्रयोग कर सकते हैं। व्यावसाद बटी हर इन समस्याओं को दूर करती है। भीग जाने के बाद अगर हमें परेशानी होती है, छींकें आती हैं, अगर हम पसीने से लथपथ हैं और पानी पी लेते हैं, जल पी लेते हैं, तो हमें परेशानी हो जाती है, सर्दी लग जाती है, जुकाम हो जाता है, तो व्यावसाद बटी का प्रयोग कर सकते हैं। व्यावसाद बटी इन सारी समस्याओं को दूर करती है। वैद्यनाथ की अगर औषधि आप खरीदते हैं, डाबर की औषधि आप खरीदते हैं, वैसे मैं किसी कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल व्यावसाद बटी की जानकारी आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर आप किसी भी कंपनी की दवा खरीदेंगे तो आपको केवल थोड़ी सी गाइडलाइंस की आवश्यकता है। तो उसमें एक पर्चा भी निकलेगा, उस पर्चे पे लिखा रहता है किस तरीके से दवा का इस्तेमाल करना है और कितना लेना है, ये सब जानकारी लिखी रहती है, आप सब लोग जानते हैं। केवल हमें ये पता होना चाहिए कि ये कोई ऐसी दवा है जो इस संबंध के रोगों में काम करती है, तो उसका लाभ हम पर्चे को दे करके ले सकते हैं, बाज़ार से खरीद के उसका लाभ उठा सकते हैं। वैसे मैं मात्रा बता दूं कितनी लेनी होती है। इस गोली को चूस कर लें, एक गोली को मुंह में डाल लें और उसको टॉफ़ी की तरह से चूसें। दिन में कम से कम 5-6 गोली तो आप ले सकते हैं। वैसे इसकी जो मात्रा है वो 7-8 गोली तक की है। आप 1-2 गोली, 3-4 गोली जो भी लेना चाहते हैं, जितना आपको लाभ कर रही है, जिससे आपको लाभ मिल सकता है, उतनी मात्रा आप व्यावसाद बटी की लें, तो आपके अंदर होने वाली जो व्यावसादी है वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, व्यावसाद बटी अपने आप में एक सुरक्षित दवा है। बाज़ार से खरीद कर घर में रखें, प्रयोग करें, अंग्रेजी दवाओं से बच सकते हैं। क्योंकि सर्दी, जुकाम और आजकल का जो बाहर का वातावरण है, धूल धक्कड़ का, इसमें निश्चित रूप से हमें कहीं न कहीं होकर के एलर्जी नुमा, छींकें आना, नाक से पानी टपकना, आँखों से पानी टपकना, ऐसी शिकायतें होती रहती हैं। व्यावसाद बटी सब को सही कर देती है। आप इसका प्रयोग जरूर करें। व्यावसाद बटी अपने आप में एक अच्छी औषधि है, बहुत ही फायदेमंद है, लाभ करती है। आप इसका पूरा फ़ायदा उठाएं, खरीद के घर में रखें। अगर कोई भी तकलीफ़ होती है तो एक गोली मुंह में डालकर चूस लें, अंग्रेजी दवाओं से बच जाएंगे। आज की जानकारी केवल इतनी ही है। जानकारी मैं तो समझता हूँ केवल इतनी ही काफ़ी है। बाकी की जानकारी आप दवा खरीद करके
पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप उचित समझते हैं तो किसी वैद्य की सलाह ले सकते हैं, उसकी देख रेख में अपना इलाज करा सकते हैं। अगले वीडियो में फिर जल्दी मुलाकात होगी। जब तक के लिए सभी साथियों को मेरा एक बार फिर से नमस्कार।